दोस्तों दास सर्विस सेंटर में आप सभी को स्वागत है। दोस्तों आज हम लोग एक सैमसंग का अल्ट्रासिम किट को बनाएंगे। तो दोस्तों उसमें फॉल्ट है, पावर ऑन हो रहा है लेकिन एसटी ऑन नहीं हो रहा है, ये फॉल्ट है और पिक्चर वगैरह कुछ भी नहीं आ रहा है। तो दोस्तों पहले हम लोग फॉल्ट को देखेंगे और उसका बाद उसको बनाएंगे। तो दोस्तों जो मेरा चैनल में नया है दोस्तों, लाइक सब्सक्राइब करना दोस्तों, ताकि जो नया वीडियो है वो आप लोगों के पास तुरंत पहुंच जाए और आप लोग देख के कुछ सीखने को मिले। दोस्तों हम लोग बहुत ही कोशिश करने के बाद ही कोई वीडियो बनाता हूँ और वीडियो बनाने में बहुत ही दिक्कत होता है दोस्तों, तो प्लीज़ लाइक करना दोस्तों और सब्सक्राइब करना दोस्तों। तो चलिए अब वीडियो को शुरू करते हैं और वीडियो देखने के लिए लास्ट तक देखिए दोस्तों, तो भी कुछ देखने को मिलेगा और सीखने को भी मिलेगा। बीच बीच में छोड़ना नहीं, काटना नहीं दोस्तों, शुरू से लास्ट तक देखना। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों ये टीवी का कोड है दोस्तों, और मैं एक एलजी ट्यूब के साथ कनेक्ट किया हूँ और ये कोयल भी अल्ट्रासिम का है दोस्तों, ये एलजी का है, अल्ट्रासिम एलजी का। तो दोस्तों पहले प्लग को हम लोग करंट का साथ कनेक्ट करते हैं और उसका बाद पावर को चेक करते हैं। तो दोस्तों मैंने मीटर को डीसी 1000 में सेट किया और हम लोग मीटर के जरिए चेक करेंगे। तो दोस्तों ये मीटर का ब्लैक बोर्ड हो गया, ये टीवी का ग्राउंड का साथ कनेक्ट करते हैं और वोल्टेज को चेक करते हैं। तो दोस्तों ये देखिए हम लोग का जो सप्लाई वोल्टेज है 110 का, ये देखिए 110 का सप्लाई जो है वो ओके वोल्टेज है। एसटी को ऑन करने के लिए ये वोल्टेज पूरी तरह से करेक्ट है। और दोस्तों 12 वोल्ट भी वोल्टेज ठीक है। बारह वोल्ट होना चाहिए लेकिन 10 वोल्ट मिल रहा है, लेकिन वोल्टेज ओके है। तो दोस्तों हम लोग को दोस्तों ये वोल्टेज मिलना बहुत ही ज़रूरी है, जो 180 वोल्ट, ये देखिए जो 180 वोल्ट नहीं मिल रहा है, ये देखिए नहीं मिल रहा है 180 वोल्ट। और ये एसटी से आउट हुआ और यहाँ पर एक रेक्टिफायर लगा हुआ है, ये पॉजिटिव लाइन है रेक्टिफायर का, उसके जरिए ये यहाँ पर आया है 180 वोल्ट का। ये वोल्टेज मिसिंग है दोस्तों, ये वोल्टेज नहीं मिल रहा है, उसका वजह से हम लोग का टीवी में जो डिस्प्ले में कुछ भी नहीं आ रहा है। तो दोस्तों ये क्या ख़राब होने से ये फॉल्ट आता है, तो मैं वीडियो के जरिए आप लोग को बताऊंगा और थोड़ा बहुत आप लोग को भी सीखने को मिलेगा दोस्तों। तो चलिए हम लोग पहले
दोस्तों हम लोग चेक करने का बाद ये जो कैपेसिटर आप देख पा रहे हो, यहाँ पर ये हो गया नेगेटिव लाइन, ये हो गया पॉजिटिव। यहाँ से जंपर दे के ये एसटी का आउटपुट ट्रांजिस्टर में कलेक्टर कोड में आया। तो यहाँ पर जो कैपेसिटर है ये खराब निकला, और ये देखिए कैपेसिटर जो फटा हुआ है ये खराब मिला। तो उसको दूसरा किट से खुल के लगाया, मेरे पास नया नहीं है। उसका नंबर है 861 2KB। और दोस्तों उसको चेंज करने का बाद भी हम लोग का जो 180 वोल्टेज था वो निकाला नहीं, मिसिंग हो गया 180 वोल्टेज। तो हम लोग एक बार क्या करेंगे दोस्तों, ये जो आउटपुट ट्रांजिस्टर ये जो आप देख पा रहे हो, ये आउटपुट ट्रांजिस्टर को हम लोग निकाल के एक नया ढाल के चेक करेंगे। क्योंकि कभी कभी दोस्तों ये आउटपुट ट्रांजिस्टर मीटर में अच्छा शो कर रहा होता, लेकिन अंदर से लीक हो जाता है, और लीकेज होने का वजह से जो एसटी को ऑन करने नहीं सकता। तो दोस्तों हम लोग ये जो आउटपुट ट्रांजिस्टर है उसको नया लगाऊंगा, उसका बाद वोल्टेज मेजरमेंट करेंगे। और दोस्तों ये फॉल्ट भी ज़्यादा बड़ा नहीं है, ये मामूली सा फॉल्ट है। ये कोई बार मुझे ये फॉल्ट मिला, और ज़्यादा तरफ से ये फॉल्ट आउटपुट ट्रांजिस्टर से फॉल्ट निकल के आता है दोस्तों। तो चलिए हम लोग एक बार देखते हैं उसको लगाकर। तो मैंने ट्रांजिस्टर को निकाला और उसको लगा भी दिया दोस्तों। ये रहा आउटपुट ट्रांजिस्टर, जिसका नंबर है इसका नंबर है 6810 है। तो दोस्तों ये ट्रांजिस्टर भी मुझे मीटर में जब चेक किया तो अच्छा लगा, ओके पोजीशन में मीटर शो कर रहा है, लेकिन फिर भी मैं नया लगाया। क्योंकि कभी कभी इसका अंदर से लीक होता है, मीटर से हम लोग पकड़ नहीं सकते हैं। तो दोस्तों ये मैं नया लगा दिया, और अभी वोल्टेज को चेक करेंगे और क्या हाल है उसका बताएंगे दोस्तों। तो ये देखिए मैं टीवी को ऑन किया, और दोस्तों ये जो इंडिकेटर है दोस्तों टीवी का, आप देख पा रहे हो, ये जितना भी सैमसंग टीवी है ये 5 बार ब्लिंक होगा, उसका बाद स्टैंड बाई मोड में चला जाएगा। तो दोस्तों हम लोग अभी वोल्टेज को चेक करते हैं। ये देखिए ब्लू का 110 का वोल्टेज है, देखिए तो हमारा 110 का वोल्टेज तो ठीक है। अभी फिर चेक करते हैं 180 वोल्ट का। तो ये देखिए दोस्तों 209 वोल्ट आ रहा है। तो ये 180 का वोल्टेज जो है 180 का वोल्टेज जो अभी प्रेजेंट है, ये देखिए ये प्रेजेंट है 209 वोल्ट। तो अभी हम लोग का
ऊपर भी जो वोल्टेज है वो भी आ रहा है, जो ब्लू ग्रीन रेड में पहुँचता है वोल्टेज। तो दोस्तों अभी हम लोग का वोल्टेज जो पूरा ठीक हो गया और हम लोग स्क्रीन में जाते हैं और देखते हैं पिक्चर वगैरह। तो ये देखिए दोस्तों, मैं एक LG का ट्यूब में कनेक्ट किया सैमसंग अल्ट्रा सिम किट को, और ये स्क्रीन में नो सिग्नल आ रहे हैं। तो हम लोग डिश को एक बार लगा के चेक करेंगे। हम लोग डिश का कनेक्शन लगाया, ये लो वीडियो का हो गया, वाइट ऑडियो का हो गया। और दोस्तों ये देखिए टीवी का स्क्रीन, जो टीवी पूरी तरह से ठीक हो गया। अभी हम लोग का टीवी पूरा ओके पोजीशन में है दोस्तों। तो दोस्तों टीवी में साउंड नहीं है, साउंड वगैरह नहीं है, साउंड हम लोग पिक्चर को स्पीकर को लगाया नहीं, इसलिए इसका साउंड नहीं है, लेकिन साउंड है दोस्तों। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना दोस्तों। लाइक करना, शेयर करना और कुछ पूछना है तो कमेंट से बताना और सब्सक्राइब करना दोस्तों। आज के लिए बस इतना दोस्तों। वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। फिर मिलेंगे दूसरा कोई न्यू वीडियो के साथ।